Hello everyone, welcome to Free Study and a new video, and this is about government securities market. Again, this is a topic of UGC Net Commerce. Online course is also available, so if you want to avail that, write down in the comment section. And you can also get the videos on Academic Zone channel, and those are also prepared by me, so ab wahan pe jaake bhi demo videos dekh sakte hain. So today we are going to do what are government securities and what are government securities market. So we are going to do this, so let's start. First of all, what do you mean by the government security? Government security means koi bhi ek aisa instrument jise government issue kare, chahe wo central government ho ya chahe state government ho. And ye short term bhi ho sakti hai, long term bhi ho sakti hai. And basically dekhiye, ise government issue kar rahi hai, so trust point of view se aap is pe trust zyada kar sakte hain. So ye ek tradable instrument hai, issued by the central government or by the state government, and it acknowledges the government debt obligation. Iske andar government jo hoti hai वो obliged होती है that after the maturity period they have to repay. So इस type के जो securities होते हैं वो short term के लिए भी किए जाते हैं, long term के लिए भी किए जाते हैं. And क्यों किया जाता है? Because government needs large amount to carry on its welfare activities. Government को पैसा लेना होता है क्योंकि government के पास बहुत सारे welfare वाले काम हैं जो government को country के development के लिए करने हैं. तो वो पैसे लेने का एक source है government securities. I hope समझ में आया होगा. Now see the meaning again. गवर्नमेंट सिक्योरिटीज एक टाइप का बोंड है या एक टाइप का डेप्ट ऑब्लिगेशन है जो कौन देता है, गवर्नमेंट देती है एंड प्रॉमिस करती है कि जैसे ही मैच्योरिटी डेट आएगी वो आपको आपका पैसा क्या करेंगे, रीपे कर देंगे. एंड इसे लो रिस्क इन्वेस्टमेंट माना जाता है. अगर आप भी चाहें तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को खरीद सकते हैं, लेकिन कुछ प्रॉपर तरीके होते हैं, हम डायरेक्टली नहीं खरीद सकते. एंड दीज आर लो रिस्क. वाई? बिकॉज दे आर बैक्ड बाई द टैक्सिंग पावर ऑफ ए गवर्नमेंट. क्योंकि गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ आप खरीद रहे हैं तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा टैक्स बेनिफिट भी मिल जाएगा. Now what are the objectives and features of government securities? Government securities very important, central bhi ho sakti hain and state bhi ho sakti hain. So these include, ya fir government se related koi other authority ho to wo bhi nahi issue kar sakti hain. Government securities ke andar central government bhi aati hai, state government bhi aati hai, treasury bills bhi aate hain, government guaranteed bonds bhi aate hain. And inka jo time period hota hai, jo maturity period hota hai, wo almost 92 days se 30 years tak होता है. तो 92 डेज को आप 3 मंथ्स कंसीडर कर सकते हैं फॉर द टाइम बीइंग. कोई ऐसा परफेक्ट नहीं है कि आपको 3 महीने ही रखना है, लेकिन आप 92 डेज याद रख सकते हैं. सो 92 डेज से 30 इयर्स तक का टाइम पीरियड होता है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ का. अब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ इशू कैसे की जाती हैं? जो हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, जो हमारी कंट्री का सेंट्रल बैंक है, जो 1935 को इस्टेब्लिश हुआ था एंड नेशनलाइज्ड हुआ था 1949 में, वो ऑक्शंस के थ्रू गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को इशू करता है. एंड ऑक्शंस कहाँ होते हैं? इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म पे, यानी कि नेट पर भी इशू होते हैं, जिन्हें हम कहते हैं NDS ऑक्शन प्लेटफॉर्म. अलग अलग कॉमर्शियल बैंक, शेड्यूल्ड कॉपरेटिव बैंक्स, प्राइमरी डीलर्स, इंश्योरेंस कंपनीज, प्रोविडेंट फंड्स, ये सब लोग क्या हैं, इनके अकाउंट होते हैं किसके पास? RBI के पास. एंड ये मेंबर्स भी होते हैं इस इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म का. तो जब भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ अपनी सेल करना चाहती है तो इन लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल जाती है. You can see this is the holder profile in central government securities. सबसे ज़्यादा देखिए commercial banks आपको मिलेंगे, then आपको primary dealers, non-banks हो गए, insurance company, mutual funds, cooperative banks, financial institutions, corporate हो गई, financial institutional investments हो गए, PFs हो गए, RBI हो गए and others also included. Now comes the what are the types of government securities. Government securities के types क्या हैं? सबसे पहले treasury bills, जिनको हम T-bills भी कहते हैं, ये discount basis पे issue होते हैं and इनका जो maturity period है वो 52 weeks या फिर 52 weeks से कम होता है. ध्यान रखिएगा time period very important from the exam point of view, 52 weeks या फिर 52 weeks से कम. treasury bills या जो T-bills है वो money market है, not capital market, क्योंकि ये short term debt instruments हैं. अगर long term होते तो ये कैपिटल मार्केट होते. एंड इनका जो अलग अलग टेनर्स में इशू किए जा सकते हैं, लाइक 91 डेज, फिर उसको आप डबल कर दीजिए,
मतलब ट्वाइस कर दीजिए 182, देन अगेन उसका डबल कर दीजिए या ट्वाइस कर दीजिए 364 डेज। तो इस तरीके से ये इशू किए जाते हैं एंड ये ज़ीरो कूपन सिक्योरिटीज़ होती हैं, दे पे नो इंटरेस्ट, ध्यान रखिएगा दे पे नो इंटरेस्ट, दीज आर द ज़ीरो कूपन बोन्स। सो फॉर एग्जाम्पल दीज आर इशूड एट डिस्काउंट एंड रिडीम होते हैं अगेन अपने फेस वैल्यू पर ही। जैसे मान लीजिए कोई 91 डे का ट्रेजरी बिल है, वो 100 रुपीज़ का है, तो वो इशू किया गया फॉर एग्जाम्पल 98.20 में, तो डिस्काउंट कितने का मिला है 1.80 का, लेकिन रिडीम कितने पर होगा, पूरे 100 पर ही रिडीम होगा। सो फेस वैल्यू पर ही रिडेम्पशन वैल्यू होती है, कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड, फेस वैल्यू पर ही रिडेम्पशन वैल्यू होती है, चाहे आपने इशू डिस्काउंट पर ही क्यों ना किया हो। सो दीज वर द ट्रेजरी बिल्स। देन कम्स द कैश मैनेजमेंट बिल्स, जो हमारा इंडिया का गवर्नमेंट है वो RBI से कंसल्ट करके, ये अलग टाइप के शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स हैं, इनको भी इशू करता है, जिन्हें हम कैश मैनेजमेंट बिल्स बोलते हैं। दीज आर अगेन टू मीट द टेम्पररी मिसमैचेज इन द कैश फ्लो ऑफ गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट का जो कैश फ्लो है वो मिसमैच होता रहता है, कभी रिसीव हो रहे हैं कभी रिसीव नहीं हो रहे हैं पैसे। सो जो हमारा CMB है, कैश मैनेजमेंट बिल्स है, उनका एक जेनेरिक करेक्टर होता है लाइक टी बिल्स, लेकिन ये 91 डेज का कम टाइम पीरियड है। तो हमारे ट्रेजरी बिल्स अभी हमने किया लाइक 91 डेज, 182, देन 364, लेकिन अगर 91 डेज से कम मेच्योरिटी पीरियड है तो हम उसे क्या कहते हैं, कैश मैनेजमेंट बिल्स कहते हैं। अगेन दिस आर ऑल्सो इशूड एट डिस्काउंट एंड ये भी अपने रिडीम फेस वैल्यू पर ही होते हैं, चाहे डिस्काउंट पर ही इशू क्यों ना हुए हों। ओके, हियर आर सम अदर ऑल्सो टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज लाइक ट्रेजरी नोट्स। ये ट्रेजरी बिल से थोड़े से लंबे समय के लिए होते हैं, लाइक ट्रेजरी बिल्स 364 डेज तक हमने किए, मैक्सिमम 52 वीक्स तक किए, लेकिन ये लॉन्गर होते हैं 1 से 10 ईयर्स तक। एंड दीज आर द सेमी एनुअल कूपन पेमेंट्स, करंट ओनर्स इसके रजिस्टर्ड हैं एंड ये 1000 के डिनोमिनेशन में इशू किए जाते हैं, लाइक 1000, 100, तो इस तरीके से। एंड दिस इज़ एन एक्टिव सेकेंडरी मार्केट, दिस इज not a primary market. Then there comes the treasury bonds. Treasury bonds जो हैं वो भी हमारे उनका maturity period 10 years से ज़्यादा है, तो ध्यान रखिएगा one is T bills, then T notes, then T bonds. तो T bills आपके कितने थे, 52 weeks या less than 1 year, this is 1 to 10 year, and जो आपके T bonds हैं वो more than 10 years. So they have the call provisions. Then comes the saving bonds. Saving bonds means आपने पैसे save कर लिए तो marketable नहीं हैं, सिर्फ individuals को ही मिलेंगे, and these are the pure discount bonds. And इन ये mature होते हैं 20 years में, तो ये treasury bond से भी इनका थोड़ा लंबे समय है। Then there are other types also. One is dated government securities. Dated government securities means long term, and इसके ऊपर interest rate pay करना होता है, fixed इंटरेस्ट पे करना होता है एंड टाइम पीरियड्स पे करना होता है, जैसे हाफ ईयरली पे करना है, ईयर क्वार्टरली पे करना है, एंड इनका जो टाइम पीरियड है वो 30 ईयर्स तक भी हो सकता है। सो ध्यान रखिएगा डेटेड, सो डेटेड मींस 30 ईयर्स तक भी हो सकता है। देन कम्स द ज़ीरो कूपन ट्रेजरी सिक्योरिटी रिसिप्ट और कूपन स्ट्रिपिंग जिसे हम कहते हैं। ट्रेजरी बोन्स को परचेज किया जाता है एंड एक कस्टेडियन को दे दिया जाता है, फिर द सेट्स ऑफ रिसिप्ट इशूड फॉर ईच कूपन डेट, अनदर सेट्स ऑफ रिसिप्ट इशूड फॉर सर्टेन मेच्योरिटी डेट्स। अगेन ज़ीरो कूपन मीन्स यू हैव टू पे नो डिस्काउंट, डिस्काउंट प्राइस पे इशू इन्हें किया जा सकता है। ऑल राइट, सो इसका मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, यहाँ पे बोन्स हमने अभी किए, जिनका टाइम पीरियड क्या हो आपका, मोर देन या अप टू 10 ईयर्स हो, ठीक है। तो आपके जो भी बॉन्ड्स होंगे उन बॉन्ड्स को खरीदना, एक कस्टडियन के पास रख दिए जाएंगे, फिर अगेन आपको रिसिप्ट्स मिलेगी एंड दैट विल बी एट अ कूपन डेट, कूपन डेट के साथ मिलेगी, लेकिन यू डोंट हैव टू पे एनी इंटरेस्ट। सो व्हाट आर द स्ट्रेंथ्स, जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हैं उनकी मजबूतियाँ क्या हैं, स्ट्रेंथ्स क्या हैं। सबसे पहले तो ये लार्ज सप्लाई है सिक्योरिटीज़ का,
देन इट इशुएंसेस अक्रॉस द यील्ड कर्व. यील्ड कर्व भी हम एक वीडियो के अंदर लाने की कोशिश करूंगी अगर मैं वो आपको समझा सकी, अगर वीडियो अपलोड हो पाई वो. देन स्टेट ऑफ द आर्ट प्राइमरी इशुएंस प्रोसेस मीन्स इलेक्ट्रॉनिक बिडिंग है, फास्टेस्ट प्रोसेसिंग है, फ्लैक्सीबिलिटी भी है. देन इट इज़ वेल कैपिटलाइज एंड एफिशियंट प्राइमरी डीलर सिस्टम बिकॉज जितना अमाउंट लिखा होगा उतना ही अंडर रिटर्न किया जाएगा. अगेन इट इज़ अ साउंड डिस्पोजिटरी सिस्टम, एक अच्छा कंप्लीट डीमटेरियलाइजेशन है. देन अगेन NDS ऑक्शन सिस्टम से इनको परचेज किया जाता है एंड ऑलमोस्ट ट्रेडिंग सिस्टम 80% ट्रेड्स इसी के थ्रू किए जा रहे हैं. सो क्लियरिंग एंड सेटलमेंट करने में ईजी रहता है, गारंटिड है एंड इट इज़ अ शॉर्ट सेल जब भी इशू होगा.